الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم گزشتہ جمعہ میں نے آپ حضرات کو بتلایا تھا کہ ربیع الاول کا مہینہ ہے, اس حساب سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیون اور زندگی کو لائف کو مختلف طریقوں سے بیان کیا جاتا ہے تاکہ جو باتیں ہم کو معلوم نہیں وہ معلوم ہو جائے اور جو باتیں معلوم تھیں لیکن لمبا زمانہ گزرنے کی وجہ سے تھوڑا ذہن سے وہ اتر رہی تھی تو دوبارہ وہ ذہن میں بیٹھ جائے, یاد آ جائے. پچھلے جمعہ میں نے یہ بتلایا تھا کہ ہمارے اور آپ کے بلکہ پوری دنیا کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان دنیا کے لوگوں پر بہت زیادہ ہے. ان احسانات میں سے دو باتیں میں نے بتلائی تھیں. نمبر ایک, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں کو, دنیا کے لوگوں کو ایک بہت بڑا میسیج, بہت بڑا پیغام جو دیا وہ توحید ہے. یعنی شرک کو, بت پرستی کو چھوڑ کر ایک اللہ کی عبادت کرنے پر کیا فضیلت ہے اور ایک اللہ کی عبادت کرنے کا کیا ثواب ہے, کیا فائدہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں کو بتلایا. دوسری چیز جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم کو اور آپ کو, دنیا کے لوگوں کو ملی, وہ میں نے کہا تھا وحدت انسانیت کا تصور دیا. اس کا مطلب میں نے بتلایا تھا کہ لوگ مختلف طبقوں میں بٹے ہوئے تھے, مالدار غریب کو دیکھنا نہیں چاہتے تھے, عورت کی کوئی حیثیت نہیں تھی. اسی طریقے سے مختلف کیٹیگری کے لوگ, اگر کوئی بڑا تھا تو وہ چھوٹے کو انسان ہی نہیں سمجھتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں کو بتلایا کہ سب انسان برابر ہے, کالا گورا, بچہ بوڑھا, عربی عجمی, مرد عورت, سب کے سب انسان ہونے کے ناطے برابر ہے. اور فضیلت اللہ کے یہاں اونچا مقام اور مرتبہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ تم مرد ہو یا تم مالدار ہو, بلکہ کسی کا مقام اور مرتبہ اللہ کے یہاں اس کے تقویٰ, اس کی نیکی, اس کی بزرگی اور اس کی عبادت کی بنیاد پر ہوتا ہے. یہ بات ہم کو اور آپ کو ہمارے اور آپ کے پیغمبر نے سکھلایا. تیسری بات جو مجھے آج بیان کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کی قدر و قیمت کا سبق دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے
इंसान की कोई कीमत नहीं थी। बहुत मर्तबा एक जानवर को जो वैल्यू मिल जाता था, देवी देवता को जो मकाम और मर्तबा मिल जाता था, इंसान को उसके मुकाबले में कोई मर्तबा नहीं मिलता था। हमने और आपने पढ़ा है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, सुना होगा कि इंसानों की बलि दी जाती थी। बाद जगहों पर यह एतकाद बना हुआ था कि साल में एक मर्तबा ये जो नदी है, ये जो गंगा है, इसका पानी अगर सूख जाए, दोबारा अगर इसमें पानी चाहते हो तो एक खूबसूरत लड़की की बलि उसमें देना पड़ेगा। इसी तरीके से हमने और आपने पढ़ा, मैंने इससे पहले भी बतलाया कि इंसान की कीमत इतनी गिर गई थी कि बड़ा मैदान होता था, चारों तरफ से देखने वाले लोग होते थे और किसी एक आदमी को, इंसान को मैदान के बीच में लाकर खड़ा कर दिया जाता था और उसके ऊपर काटने वाले कुत्तों को छोड़ा जाता था। वो कुत्ते उस इंसान को काट कर, नोच कर मार देता था। जब वो इंसान चीखता था तो लोग खुशी मनाते थे। ये थी इंसान की कीमत। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए और आपने बताया कि दुनिया की तमाम चीज़ों में सबसे ऊंचा मकाम और मर्तबा अगर किसी का है तो वो इंसान का है। अब दुनिया खुलकत लगूं, अल्लाह ताला ने दुनिया को पैदा ही किया इंसान के लिए। इंसान की इतनी कीमत, इंसान का इतना मकाम और मर्तबा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसानों को इस दुनिया का नाइब और अपना खलीफा बनाया कि दुनिया में अल्लाह के पैगाम का, अल्लाह के पैगाम को लोगों तक, दूसरे लोगों तक पहुंचाने का काम इंसानों के ऊपर। हमने और आपने तफसीर की किताब में पढ़ा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसानों की कीमत को बयान करते हुए तमाम फरिश्तों को जमा किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सामने खड़ा किया गया और तमाम फरिश्तों से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करवाया। ये बतलाना था कि फरिश्ते का जो मकाम और मर्तबा अल्लाह के यहाँ, इंसान का मकाम और मर्तबा अल्लाह के यहाँ उससे भी ज़्यादा है, उससे भी ज़्यादा है। इसी तरह से एक हदीस के अंदर, हदीस कुदसी है, हदीस कुदसी का मतलब होता है कि अल्लाह का मज़मून, अल्लाह का पैगाम अल्लाह ने अपने नबी को बतलाया और नबी ने अपनी ज़बान से अपनी उम्मत को बतलाया। तो हदीस कुदसी में आया, क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे और आपसे पूछेगा कि ऐ इब्ने आदम, ऐ आदम की औलाद, मैं बीमार पड़ा था, तुम मुझको देखने नहीं आए थे। हम और आप कहेंगे कि अल्लाह आप कैसे बीमार पड़ सकते हैं, आपके अंदर तो कोई बीमारी नहीं आ सकती। अल्लाह कहेगा कि तुम्हारे पड़ोस में, तुम्हारे गांव में, तुम्हारे समाज में फला आदमी बीमार पड़ा था, लेकिन तुम उसको देखने नहीं गए थे। अगर तुम उसको देखने जाते, इयादत करने के लिए जाते, तो तुम मुझको वहाँ पाते। अल्लाह कहेगा ऐ आदम की औलाद, मुझे भूख लगी थी, मैं तुम्हारे पास खाना मांगने के लिए गया था, तुमने मुझको खाना नहीं दिया था। हम और आप कहेंगे ऐ अल्लाह, आपको तो भूख नहीं लग सकती, आपको तो खाने की ज़रूरत नहीं। अल्लाह कहेगा कि तुम्हारे पड़ोस में फला आदमी भूखा सोता था, उसके घर में बहुत मर्तबा खाने पीने का इंतज़ाम नहीं होता था, वो तुम्हारे पास भीख मांगने के लिए, खाना मांगने के लिए जाता था, लेकिन तुमने उसको खाना नहीं खिलाया। अगर तुम उसको खिलाते तो तुम मुझको वहाँ पाते। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम और आप इंसान की ज़रूरत को पूरी करेंगे तो गोया के हमने और आपने अल्लाह की ज़रूरत को पूरी किया।
यह है इंसान का मकाम और मर्तबा। उसी हदीस के अंदर तीसरा मजमून बयान किया कि अल्लाह क़यामत के दिन फरमाएगा, ए आदम की औलाद, मुझे प्यास लगी थी, पानी पीने की ज़रूरत पड़ी थी, मैंने तुमसे पानी मांगा था, तुमने मुझको पानी नहीं पिलाया। लोग कहेंगे कि अल्लाह आपको पीने की क्या ज़रूरत, आपको पानी की क्या ज़रूरत, आप तो इन चीज़ों से बिल्कुल पाक है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा कि मेरा फला बंदा, उसको पानी की ज़रूरत हुई थी, प्यास लगी थी, उसने तुमसे पानी मांगा था, लेकिन तुमने उसको पानी नहीं दिया। अगर तुम उसको पानी देते तो तुम मुझको वहाँ पाते, तुम मुझको वहाँ पाते। मेरे भाइयों, इसका मतलब यह है कि इंसान की बड़ी कीमत है, इंसान का बहुत वैल्यू है, इंसान का बहुत बड़ा मर्तबा है। एक हदीस में आया, आम तौर पर उस हदीस को बयान किया जाता है, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल खल्क अयादुल्लाह व अहब्बुल खल्क इलल्लाह मन अहसना इला अयादिही। मखलूक, इंसान, मर्द, औरत, बच्चे, बूढ़े, जवान, गरीब, अमीर, सब के सब ये अल्लाह का कुंबा है। अयाल, अयाल का मतलब है गोया के फैमिली मेंबर। जैसे हम और आप एक घर के अंदर माँ बाप भाई बहन बच्चे बूढ़े सब रहते हैं, एक घर के लोगों को अयाल कहा जाता है, अपने बच्चे को, बच्चे के बच्चे, बच्चे की बीवी, बच्चे की औलाद, इसको अहलो अयाल बोला जाता है। अल्लाह ताला के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सारे के सारे इंसान, बल्कि इससे बढ़कर सारी की सारी मखलूक ये अल्लाह का अयाल है, यानी अल्लाह के ख़ानदान के लोग हैं। और सबसे अच्छा इंसान वो है जो अल्लाह के अयाल यानी अल्लाह के ख़ानदान मतलब है इंसानों के साथ और दुनिया की तमाम मखलूकात के साथ अच्छा सलूक और अच्छा व्यवहार करे। तो इंसान की बड़ी कीमत है, इंसान का बड़ा मर्तबा है। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बड़ी कीमती हदीस, और उस हदीस को हदीस मुसलसल बिल अव्वलियत कहा जाता है। इसका मतलब यह हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने सबसे पहले वो हदीस सुनी, उस सहाबी ने अपने स्टूडेंट को सबसे पहले वो हदीस सुनाई। इस तरह से सिलसिला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चलते हुए आज तक वो सिलसिला चला आया। बीच में एक दो जगह इनकिता है, लेकिन आम तौर पे इसको हदीस बिल अव्वलियत इसीलिए कहा जाता है कि अब उस्ताद ने अपने शागिर्द को, अपने स्टूडेंट को सबसे पहले वो रिवायत। चुनांचे मैं खुद जब दारुल देवबंद में पढ़ रहा था दौरे हदीस में, हजरत मुफ्ती महमूदुल हसन गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, फकीहुल उम्मत कहा जाता था मुफ्ती महमूद हसन गंगोह के, उन्होंने जब अपना सबक शुरू किया तो सबसे पहले यही हदीस सुनाई और कहा कि मेरे बच्चे, मैंने अपने उस्ताद से यह हदीस सबसे पहले सुनी थी, मेरे उस्ताद ने अपने उस्ताद से, और बड़ी ही कीमती हदीस है। हदीस में आया, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अर्रहीमून यरहमुहुमुर रहमान, इरहमू मन फिल अर्द यरहमकुम मन फिस समा, के जो इस दुनिया में लोगों पर रहम करता है, जो इस दुनिया में लोगों पर रहम करता है, अल्लाह ताला जो सबसे ज्यादा रहम करने वाले हैं वो उस पर रहम करेगा। इरहमू मन फिल अर्द, ऐ लोगों, जमीन के लोगों पर तुम रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। यानी अल्लाह का रहम अगर तुमको चाहिए, अल्लाह का माया अगर तुमको चाहिए, तो दुनिया वालों पर तुम रहम करो। इसी को एक शायर ने कहा, करो मेहरबानी तुम अहले जमीन पर, जमीन के लोगों पर तुम मेहरबानी करो, खुदा मेहरबान होगा अरशे बरी पर। अगर तुम यहाँ पर माया मोहब्बत करोगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत अर्श पर यानी कयामत के दिन जब बहुत ज्यादा रहम की जरूरत पड़ेगी, अल्लाह तुम पर रहम फरमाएगा। खुलासा ये कि इंसान की कीमत अल्लाह के यहाँ बहुत ज्यादा,
बड़ा ऊंचा मकाम, बड़ा मर्तबा है। एक रिवायत में आता है कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु खाने काबा का तवाफ कर रहे थे, बल्कि एक दूसरी रिवायत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस के अंदर, अपनी रिवायतों के अंदर, अपनी बातों के अंदर हर कैटेगरी के इंसान को अलग अलग तरीके से उनके हुकूक को बयान किया। अगर कोई बाप है तो औलाद का क्या हक है उसको बयान किया गया, अगर औलाद है तो माँ बाप का क्या हक है, अगर हम और आप बिजनेसमैन हैं तो कस्टमर का हमारे ऊपर क्या हक है, अगर कस्टमर है तो ताजिर का, व्यवसाय करने वाले का उनके ऊपर क्या हक है, अगर मस्जिद का इमाम है तो मुक्तदी हजरात का, मुसल्लियों का उनके ऊपर क्या हक है, और अगर इमाम है तो मुक्तदी पर उनका क्या हक है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम इंसानों के हुकूक को बयान करके हमको और आपको ये सबक दिया कि ऐ इंसान तुम बेकीमत नहीं हो, ऐ इंसान तुम सस्ते नहीं हो, बल्कि अल्लाह के यहाँ तुम्हारी बहुत कीमत है, बहुत ऊंचा मकाम और मर्तबा है। उस ऊंचे मकाम और मर्तबे को पाने के लिए हम और आप अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर चलना पड़ेगा, हमको और आपको चलना पड़ेगा। अगर हम और आप उस तरीके पर चलेंगे तो इंशाअल्लाह वो इज्जत, वो मकाम और वो मर्तबा हमको और आपको भी मिलेगा। दुनिया में इंसान की कीमत क्या है, दुनिया में इंसान की कीमत यह है कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ, पहली जंग हुई दुनिया की, तो लाखों लोगों को मार दिया गया। दूसरी जब जंग हुई, सेकंड वर्ल्ड वार हुआ, करोड़ों लोगों को कत्ल कर दिया गया। इसी तरह से आए दिन कोई ना कोई फितना, कोई ना कोई फसाद, कहीं ना कहीं लड़ाई, या तो लड़ाई करते हैं या जो सुपर पावर होता है वो दो ताकतों को, दो हुकूमतों को आपस में लड़वाता है ताकि लोगों की जान जाए, लोगों की जान जाए। बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि कभी कभी हमारा और आपका मुल्क भी इस बुरे फितने का शिकार हो जाता है। अभी चंद रोज पहले हमारे और आपके स्टेट के अंदर यहाँ पर जो उच्छेद का मसला हुआ, घर बाड़ी को उजाड़ा गया, उस मौके पर कितने लोगों को यूं ही कत्ल कर दिया गया, मार दिया गया। अभी तकरीबन हफ्ता 10 रोज से त्रिपुरा के अंदर जो कुछ हो रहा है, बहुत अफसोस की बात है, बहुत अफसोस की बात है। जो ये काम कर रहे हैं, हकीकत यह है कि वो भी हमारे भाई हैं, वो भी हमारे भाई हैं, लेकिन उनके दिल में मानवता से प्यार नहीं है, उनके दिल में इंसान की कीमत नहीं है, उनके दिल में अल्लाह के घर की कोई अहमियत नहीं है, उनके दिल में दुनिया के तमाम लोगों ने जिस पैगंबर को, जिस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महान इंसान माना, बड़ा इंसान माना, उस इंसान की कीमत और हैसियत को वो नहीं जानते हैं। इसीलिए तो उन्होंने त्रिपुरा के अंदर बहुत सारी मस्जिदों को शहीद कर दिया, जला दिया, बहुत सारे मुसलमानों को कत्ल कर दिया, और जब जुलूस निकाला तो उस पैगंबर के नाम को लेकर और गुस्ताखी की, जिस पैगंबर की गुस्ताखी करने वाले को अल्लाह ने दुनिया में भी सजा दी है, अल्लाह ने दुनिया में भी सजा दी है। हमने और आपने सुना कि जिस शख्स ने डेनमार्क के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कार्टून बनाया था और आपकी शान में गुस्ताखी की थी, उस शख्स को अल्लाह ने इसी दुनिया में पकड़ा, हलाक व बर्बाद कर दिया। वो हमारे भाई अपने अंजाम से नावाकिफ है, अगर वो हमारे घर को तोड़ते, किसी मुसलमान के घर को जला देते, मुसलमान की दुकान को लूट देते, तो शायद तमाम मुसलमानों को इतनी तकलीफ ना होती, लेकिन उन्होंने अल्लाह के पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की, नारे लगाए, गालियां दी। याद रखिए, अगर अल्लाह ने उनको हिदायत नहीं दी
तो मुझे अल्लाह की जात से पूरी उम्मीद और आशा है कि उसका बदला हमको और आपको लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, खुद अल्लाह, खुद ईश्वर और भगवान उसका बदला इस दुनिया में लेकर देगा। सोचना चाहिए, किसी भी महान व्यक्ति, चाहे उनके पैगंबर, उनके दीन और धर्म के हो, हम और आप कभी राम जी को गाली नहीं देते, हम और आप सीता मैया को कभी गाली नहीं देते। क्यों? इसलिए कि वो हमारे लिए भी आदरणीय है, हम उनकी इज्जत करते हैं। इसी तरह से उनको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी नहीं करनी चाहिए। अगर उनको तकलीफ हुई, मुसलमानों को मार दिया, मुसलमानों के घर को जलाया, मुसलमानों के दुकानों को लूटा, ठीक है, आपको करना था कर दिया, हमारा और उनका पर्सनल मामला होता, त्रिपुरा के मुसलमानों का और उनका हो सकता है पर्सनल मामला होता, लेकिन उन्होंने नबी की शान में गुस्ताखी करके वाकईतन अपने जुर्म को बड़ा कर लिया। और हम सब अल्लाह की जात से उम्मीद रखते हैं कि हम कमज़ोर ज़रूर हैं, लेकिन हमारा अल्लाह कमज़ोर नहीं, अल्लाह अपने पैगम्बर की शान में गुस्ताखी करने वाले को या तो हिदायत देगा, सोचने पर मजबूर करेगा और हिदायत कबूल करेगा, और नहीं तो फिर इंशाअल्लाह अल्लाह की जात से बदला लेने के लिए काफ़ी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत दुनिया के तमाम इंसानों को, हमको, आपको, उनको, सबको एक एक इंसान की कदर और कीमत पहचानने की तौफीक अता फरमाए, और ये वबाल जो त्रिपुरा के अंदर हो रहा है, अल्लाह ताला सबको सही समझ अता फरमाए, मेल मोहब्बत की सुकून, इत्मीनान और आफियत की ज़िंदगी सबको नसीब फरमाए, हमारे इस मुल्क को अल्लाह ताला तरक्की अता फरमाए, और जो लोग लड़ाई का माहौल पैदा करते हैं अल्लाह ताला उन सबको सही समझ अता फरमाए। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين।